निकलवाओ कर लो शीशा नीचे करके। नहीं कोई नहीं, ऐसी ठीक है। हवा आ रही है ना ठंडी, इतनी ठंडी तो ठंड लग रही है, वहाँ पे भी नहीं। ठंड लग रही है। नहीं मैं बहुत ठंडी है हमारी। मक्की खाओ गरमा गरम। बात तुम कर क्या रहे थे इतने जगह जगह खड़े हो। चाचा ही ठंड लग रही ना लगेगी तो सही भाई, ठंड तो मौसम तो ठंडा है। मैं तो पहले बोला था स्वेटर ले आना अपनी। स्वेटर अरे वो ले आवा तेरा जाई। मैं तो बाजू की स्वेटर और वो पहने आज सेट। रात को सोना पड़ गया फिर सोना पड़ेगा तो भैया का जो कपड़ा नहीं मिलेंगे तो का। शीशा ऊपर आ गए धर्मपुर, वहां पहुंचे तो देखा बर्फ पड़ रही, फिर वहां से भगे रात को, मालूम पड़ेगी रात में। नागपाल कह रहा कि चलो यही रुक जा रहे रूम। कदर नहीं करी तुम्हें पैसे की क्यों? नहीं लड़का तो ज्यादा है वो, हाँ। लड़कियां पहले ही ज्यादा है उसकी।